दोस्तों, एक लड़की एक लड़के को चाकू से मारती है और उसे धक्का देती है तो वह दीवार के पास जाकर गिरता है। तो एक और लड़का लड़की को पीछे से मारता है। तो लड़की घूमकर उसे लड़के को भी मारती है तो वह लड़का भी गिरता है। तो एक और लड़का भी गिरता है तो एक और लड़का मारता है तो लड़की झुकती है तो से लड़का उसे लड़की के पैरों पर मरता है तो लड़की गिरती है। तो कर और लड़के गुलाटी मारते हुए आते हैं और लड़की का पर और हाथ पकड़ लेते हैं और ऊपर करके नीचे करते हैं और चारों लोग पुकारे होते हैं। लड़की करती है, छोड़ो मुझे। तो एक और लड़का आता है अपना सिर्फ घूमते हुए। वह लड़का अपना उंगली दिखाते हुए कहता है और मारो। तो लड़की का शरीर दिखता है तो लड़का कहता है कि अब तुम्हें कौन बचाएगा। और लड़का उसके शरीर के ऊपर आता है और उसे लड़की का कपड़ा खोलते हैं और फाड़ देता है।